क्या आप भी अपनी छींक को बीच में ही रोक लेते हो? वेट, अगली बार ऐसा करने से पहले ये वीडियो देख लो वरना बहुत पछताओगे। जब आप छींकते हो तो हवा की रफ्तार 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है और अगर आप इसे रोकते हो तो वो सारा प्रेशर बाहर जाने के बजाय आपकी बॉडी के अंदर लौट जाता है और ये प्रेशर इतना ज्यादा होता है कि ये आपके कान के पर्दे फाड़ सकता है या आपकी आंखों की नसें तक तोड़ सकता है, यहाँ तक कि आपकी गर्दन की कोई हड्डी भी चटक सकती है। और आप सबसे डरावनी बात, कुछ केसेस में यह हवा आपके दिमाग की नसों तक पहुंच जाती है जिससे पैरालाइज या मौत तक हो सकती है। यानी एक छोटी सी छींक रोकना आपकी सबसे बड़ी गलती बन सकती है। तो भाई अगली बार छींक आए तो उसे रोकना मत। आज ऐसे ही और मजेदार वीडियो देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।